फिर ये दो छपरी। अरे यार भाई गिर जाओगे, इतना भी क्या कर यार। ये लोग दोनों छपरी ना, एक बार गिर जाएगी ना, हाथ पैर टूट जाएगा तो पता। वो देखो हाथ को नीचे रख रहा है अभी। ज्यादा नहीं ओ हो गया ना, गायब हो गया। तीन तीन आदमी बैठ के वो भी स्टार्ट कर रहे हैं बाइक यार। देखो और देखो, आप लोग को क्या राय है इसमें? ये गायब हो जाए मुझे अपने आप को गायब